हेलो स्टूडेंट्स, गुड आफ्टरनून। पिछली वीडियो में हमने साउंड ऑफ ई आ पढ़ा था, आज हम ई पढ़ेंगे। ठीक है, सबसे पहले यहाँ देखिए, सबसे पहले हमको क्या दिया है, जी ई टी, जेड। एम ई टी, मीट, जीट, मीट। बी ई डी, वैड। आर ई डी, रेड। ठीक है स्टूडेंट्स, एक बार और लिखते हैं, जे ई टी, जीट। एम ई टी, मीट। बी ई डी, वैड। आर ई डी, रेड। ठीक है, यहाँ पे पढ़ते हैं क्या लिखा है, डी ई एन, डैन। पी ई एन, पैन। एल ई जी, लैग। ई डबल जी, एग। ठीक है स्टूडेंट, एक बार और लिखते हैं, डी ई एन, डैन। पी ई एन, पैन। एल ई जी, लैग। ई डबल जी, एग। ओके स्टूडेंट्स, सभी बच्चे अच्छे से कंप्लीट करेंगे और हम साउंड ऑफ आ, साउंड ऑफ ई दोनों याद करके सभी बच्चे रखेंगे। ठीक है, ओके स्टूडेंट, बाय, थैंक यू एंड टेक केयर।